তুমি কেমন আছো? ভালো না? आज हमारा कोरवो रसगुल्ला मीन्स के आज हम बनाएंगे रसगुल्ला। रसगुल्ला एक्चुअली जगन्नाथपुरी उड़ीसा ईस्ट इंडिया से ओरिजिनेटेड है। तो वहाँ पे महालक्ष्मी देवी को ये भोग लगाया जाता है। तो उड़ीसा में इसे पहाला रसगुल्ला बोलते हैं और वेस्ट बंगाल में इसको रसगुल्ला कहते हैं। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए एंड टर्न ऑन योर नोटिफिकेशन बेल। सो हम मिलते रहें और ऐसे हमारे स्वीट बातें होती रहे। तो चलिए बनाते हैं।